Now, this is the second season of the award-winning podcast, The Dubai Dialogue. I'm Aladdin, and Dubai is my genius. Yes, genius. But वहाँ बड़ा मज़ा आता है, पता नहीं, I don't know, it's something in the air. The experience, I think. The experience is in the air. पहला जिंदगी का adventure sport क्या किया? How would I know? James Bond, jet ski भी आ रहा है. आ रहा है. तो उनका ताजमहल यहाँ है, यहाँ है, लेकिन रेस्टोरेंट वहाँ है. That is why I think that city keeps calling me back. I can see that. And Dubai dialogue. The funny thing is that my love affair with Dubai is one of the most exciting one. I am a romantic, and this love affair is just growing every year. And I'm not the only romantic in the room today. I have another romantic with me who has been ruling hearts since 19 years now. I've known him forever. Oh. Hi, Karan bhai. Hi. Hi. Hello, hello, hello. But thank you so much for such a lovely and beautiful introduction. Okay, so let's talk about that. What are the things that you love in Dubai? I love in Dubai. Yaar, bahut sari cheeze hain. Ki aap jaise, as soon as you land in Dubai, that welcoming feeling. Yeah. Or that ease. Wow, yeah, that ease. सबसे कमाल की चीज़ तो है the people. You don't feel you're in a different country. The food, there is so much. I think India से ज़्यादा Indian food. I think मुझे ऐसा लगता है Dubai में. I also agree and really good Indian food. क्योंकि मैं कहूँगा अरे ये तो रही कभी भी मंगा लेंगे. वहाँ पे for some reason आप specifically अलग अलग cuisines try करते हो, चाहे वो Indian हो या बाहर की हो. Again, that same thing that I said, the distance between India and Dubai is not that much. So, time frame is not that much. Then, aapka time difference 1.5 ghante ka hai. To, itna problem nahi hota hai. Correct. To, ye bahut sari cheeze hain jo mujhe pasand hai. Are you a car fanatic? I was a car maniac. Like, maniac. I loved cars. So, I think every time I've been to Dubai, I make sure that I either rent a car, which I can drive. Which is very easy, actually. Which is very, very easy. Yeah. मैं बताना चाहूँगा कि if you have an international license, you can drive in Dubai. If you don't have an international license, you can rent a car with a driver. Yeah. Which is also very easy, because आप Sheikh Zayed पे जाओ. Yeah. दोनों तरफ. मैं बड़ा ही देसी तरह से बोलना चाहूँगा, गाड़ियाँ हैं. मतलब it's like I am a kid in a Hot Wheels store. Yeah. But for some reason, these cars are real. Not just you, I think everybody gets excited about cars like that. And you know, when we talk about Dubai, cars is one thing that comes to our minds. मतलब it's, I don't know, I say it, Karan, say it. The variety, yeah. Like you can find so many cars there that it's impossible to not like them. And I think it's also very easy. Dubai जाके अलग रूप आ जाता है. तो there are online portals हैं. तो कहीं भी आप हो, आप घर पे हो, आप एयरपोर्ट पे हो, आप अपने होटल में हो, call them or go online and just call a car that you want. And if you have a international license, drive the car. क्योंकि फिर वहाँ ना, वहाँ क्या होता है, वहाँ पे आप छोटी सी गाड़ी ले लो या आप फरारी ले लो, आपको चलाने का मजा आएगा. करेक्ट. क्योंकि सड़कें होती हैं, सड़कें इतनी साफ हैं, सड़कें इतनी सुंदर हैं. इट्स ऑल्सो विच ऑल्सो आई थिंक इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द ट्रैफिक एटिकेट्स. करेक्ट. सो आई थिंक व्हाट आई लाइक अबाउट दुबई इज द एंटायर यू नो फंड ऑफ हाउ दे इंटरकनेक्टेड रोड्स. Everything almost is half an hour away, 20 Correct. minutes, 25 minutes. तो वो 20-25 मिनट की दूरी में you've connected the entire city. And it's planned very well. Cars to the roads, yeah. We heard it all. तुम लेकिन तुम्हारा एक और relation है adventure से. You know, you've done shows like खतरों के खिलाड़ी where you've done a lot of adventure. I want to know now about adventure sports. कितना interest है और क्या तुमने दुबई में try किया? यार interest बहुत है. पहला जिंदगी का adventure sport क्या किया? How would I know? Skydive. क्या बात करो? सीधे. कि मतलब कि ये सब छोटी-बड़ी चीजें नहीं करते हम आसमान से चलेंगे. हम सीधा प्लेन से कूदेंगे. तो जो पाम ड्रॉप जोन है,
तो मैंने बहुत सुना था, बहुत पढ़ा था, फोटोग्राफ्स देखे, वीडियोस देखे हैं, वीडियोस देखे हैं, क्योंकि एक बड़ी कूल सी चीज़ थी उस टाइम. मतलब मैंने ये, मैं बात कर रहा हूँ, आई थिंक 4-5 ईयर्स बैक मैंने किया था टैंडम जंप. तो बहुत ही कूल एक्सपीरियंस था. जब तक मतलब यू नो सेफ्टी इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, दे कम टू यू, द सेफ्टी इंस्ट्रक्टर्स गाइड यू प्रॉपरली, फिर देर इज़ दिस इंटायर प्रोसेस वेर दे टीच यू वॉट वॉट इज टू बी डन, वॉट इज नॉट टू बी डन. देन योर नंबर कम्स, यू गो टू द प्लेन, यू सिट इन साइड द प्लेन, यू फ्लाई ऑफ, एंड इट्स अ रियली कूल एक्सपीरियंस बिकॉज देर आर टू लाइट्स इन साइड द प्लेन, इज वन रेड लाइट एंड इज वन ग्रीन लाइट. ओके. सो इट्स रेड टिल द टाइम नोबडी इज जम्पिंग. सो यू गो अप, यू गो ऑन द पाम ड्रॉप जोन, आपको दिखेगा नीचे पूरा आप क्या कहते हैं आइलैंड वाइलैंड, आपको दिखेंगे पूरा पाम दिखेगा, और फिर एकदम से वो लाइट ग्रीन होती है एंड योर वीडियोग्राफर इज राइट इन फ्रंट ऑफ यू. पहले आपका वीडियोग्राफर कूदता है और आप एक स्किल्ड यू नो पायलट ट्रेनर के साथ होते हो, जिसके साथ आप टैंडम में बंधे होते हो. अगर आप लोग लाइसेंस जो जंपर्स होते जंपर्स हैं, तो बहुत ही फनी इंसिडेंट है क्योंकि माई ट्रेनर सेड आर यू रेडी एंड आई वाज लाइक डू आई हैव एन ऑप्शन, नो गो. सो आई थिंक इट इज वन ऑफ द मोस्ट फैबुलस एंड वन ऑफ द मोस्ट कूलेस्ट थिंग्स दैट आई हैव डन इन माय लाइफ. आई एक तो व्हेन यू जंप एंड व्हेन यू सी दैट पाम, या ब्यूटीफुल शेप, इट इज ब्यूटीफुल, इट इज, एंड आई थिंक वो एक एक्सपीरियंस है जो I'll always keep with me because when I'll be old and someone asks me what's the craziest thing you've done, I'm like I've jumped out of a plane. Yeah. So I think it's a lot of fun. तो वो किया है. उसके अलावा I think Jumeirah Beach पे किया था मैंने एक बार parasailing, और एक बार मैंने एक मेरा फेवरेट रेस्टोरेंट है वहाँ बरास्ती, बाद में उसके बहुत बेचता हूँ मैं लोगों को उसके बीच पे किया था मैंने वाटर स्पोर्ट. फिर दुबई आए के, अभी दुबई आए बना, तो दुबई आए के सामने भी वाटर स्पोर्ट्स बहुत कमाल होते हैं, तो वहाँ किया जेट्स की वेट्स की. और वहाँ ना कमाल की चीज़ें ये हैं कि फॉर एवरी एडवेंचर और एवरी थिंग दैट यू कैन पॉसिबली वॉन्ट टू डू इन लाइफ, somehow there is a videographer. Yeah. Somehow there is someone. Dubai is very Instagram friendly. मतलब it is beautiful to actually you know experience all that. So all these adventure sports I've done. You know, I've seen him talk like an excited kid after a very long time, and Dubai has a lot of these things to offer. But एक चीज है जिसके बारे में सुन के करण भाई को स्ट्रेस हो जाता है, और अब हम उसके बारे में बात करने वाले हैं. फूड, मुझे वही जानना है कि मतलब यू नो जब आई हैव सीन यू ऑन सेट्स, हम सब लोग बल्कि पराठे खा रहे हैं, पिज्जाज खा रहे हैं, एंड व्हाई स्टिकिंग टू अ वेरी स्ट्रिक्ट डाइट, ये दुबई में भी करते हो या यू गो ऑल आउट? दुबई में नहीं करता मैं, दुबई में मैं सब खाता हूं. दुबई में मैं अपनी, यार पता क्या, एक तो रिकमेंडेशंस बताओ अपनी दुबई. बहुत सारी चीजें हैं वहां पे जो मैं खाता हूं जो यहां मैं अवॉइड करता हूं, जैसे बर्गर्स. हाँ, ये आई हैव नेवर सीन करण वाही ईट अ बर्गर. आई डोंट नो हाउ मेनी पीपल हैव सीन इन इंडिया. आई हैव नेवर सीन. देन आई वेंट टू बरास्ती, बिकॉज़ एवरीवन सेड बरास्ती नहीं गए. मतलब बरास्ती इज लाइक, बरास्ती नहीं गए, एवरीबॉडी बरास्ती नहीं देखा, लेट्स गो टू बरास्ती. सो एवरीवन वाज, सो पीपल, सो मेनी पीपल हैड टोल्ड मी बरास्ती नहीं देखा, बरास्ती तो जाना चाहिए भाई, ये है क्या बरास्ती. आई वेंट टू बरास्ती, आई किड यू नॉट, इट्स माय most favorite place on the planet. On the planet? On the planet. Okay, why? I have to go there if I am in Dubai, and it is nothing because of, like, it's not ki oh kya fancy jagah bana di hai yaar, it's on the beach. Yeah, it's an open air place vibe. In the summers it gets converted into a shut place, wo ek temporary sa kuch bana dete hain, but wo temporary sa bhi sir 500 feet upar ka dome banate hain. अंदर लाइव म्यूजिक चलता है, गेम्स देखो, बहुत बड़ा स्क्रीन है, और आप विजुलाइज करो ना कि मतलब आप ओपन में बैठे हो और राइट साइड में समंदर है. हाँ. और वो कह रहे हैं कि सर आपको ऊपर से समंदर नहीं देखना, नीचे से देखना है. नीचे भी आई हैव नीचे से दिखा, आप नीचे नीचे बैठ सकते हो. देन देयर इनसाइड प्लेस जो उनका खाने वाने के लिए, लेकिन द बर्गर देयर दैट दे हैव, ऑल द बर्गर्स दैट दे हैव, आई थिंक
made me a burger savvy person that I am even today. So every time I go to Dubai, I have to have a burger at Barasti. I have to have burgers at different places. Also, like, you know, just say Five Guys ho gaya, yeah. Like, there's so much. Then Lebanese food, to wahan achha milega hi milega. So there is this place called Phantom House. It's at Palm Jumeirah. आप जा सकते हैं वहाँ पे, बहुत स्वाद खाना मिलता है, काफ़ी अच्छा लजीज खाना मिलता लजीज खाना मिलता है. उसके बाद तो बर दुबई का क्या है ना, बर दुबई इज लाइक देसी एरिया. वहाँ जाओ तो ऐसा लगता है कि अरे इंडिया में आ गए. करेक्ट. वेंट टू खजाना एंड बहुत ही कमाल खाना है. और एक और कमाल का रेस्टोरेंट है वहाँ, मुमताज महल. तो उनका ताजमहल यहाँ है लेकिन रेस्टोरेंट वहाँ है. It's opposite to the museum, जो हमारा म्यूजियम है दुबई का. वहाँ पे बहुत ही कमाल लजीज बट बहुत ही स्वाद खाना था. मुर्ग मक्खन वाला खाया था मैंने मुमताज महल रेस्टोरेंट में. तो यार ये सारी चीजें हैं, मतलब बहुत खाता हूँ मैं, ऐसा नहीं है कि मतलब मैं खाता नहीं हूँ. नहीं नहीं, आज के बाद मैं बिलीव कर लिया, बिकॉज आई डोंट थिंक सो इतना लंबा डिस्कशन ऑन फूड हमने कभी किया होगा. और एंड आई कुड एक्चुअली सी किसके मुंह में पानी आ रहा था व्हाइल ही वाज टॉकिंग. अरे एक और बताता हूं, एक और आया याद आया मुझे. एक ना अबे क्या है, बॉम्बे बंगलो बट इतना कमाल खाना था. तो वहां ना उन्होंने क्या किया हुआ, आपका जो ट्रेडिशनल बॉम्बे का जो फ्लेवर है ना, उसको थोड़ा सा उन्होंने ट्विस्ट करके, जैसे फेटा चाट ओ नाइस, ऐसा कुछ वाटरमेलन फेटा चाट. तो मतलब बड़ा बट बहुत स्वाद. इट्स लाइक अ विंडो टू द वर्ल्ड, लाइक इट्स लाइक इट हैज एवरीथिंग. इट हैज एक्टिविटीज, अट्रैक्शन, फूड, एडवेंचर, ऑल काइंड्स ऑफ, इट हैज एवरीथिंग. आई फाउंड माई हैप्पीनेस इन दुबई because I had everything in Dubai that I could see in all the other places. Correct. So मैंने कहा एक ही जगह फिर focus करते हैं. But एक बात आज हमें समझ में आ गई है कि दुबई से अगर कोई बहुत ज़्यादा मतलब दीवानों की तरह इश्क और मोहब्बत करता है तो वो है करण भाई. I don't think so. I had to work जरा भी आज, because he was like question क्या पूछोगे, मैं बताता हूँ आपको दुबई के बारे में. But no, करण, I am very very happy that you spoke with so much of passion, so much of authenticity and so much of love for Dubai. And I will manifest this for you and me. That very soon we will be sitting probably in Barasti and chilling there. Have to. Yeah. Have to. Thank you so much for coming to the Dubai Dialogue and thank you so much for you know showing so much of love. So as I said, अगर आप लोग भी दुबई को explore करना चाहते हैं, besides DMing Karan Vahi, you can also watch and listen to the next episode of the Dubai Dialogue. But thank you so much, yeah. Thank you so much for having me here. तुम ही बता दो यार किसको बुलाऊं अगले episode में जिसको इतना ही प्यार है दुबई. इतना. फिर आपको उन लोगों को बुलाना चाहिए जो एस्पायर कर रहे हैं करण भाई बनने के लिए. हाँ, ओके, वी विल लुक फॉर दोस पीपल. यू गाइस स्टे ट्यून्ड. वेल, आई थिंक आई विल मेक माय लाइफ इजी एंड लेट हिम टॉक मोर अबाउट दुबई ऑन द सेकंड सीजन ऑफ द दुबई डायलॉग. दिस वाज द फर्स्ट एपिसोड ऑफ दुबई डायलॉग. करण भाई, यू कैन कीप टॉकिंग अबाउट दुबई. डायलॉग है यार, मतलब दुबई डायलॉग.